चंपा प्रेग्नेंट होकर लंबू के घर पे आती है, जिसे देखकर लंबू डर जाता है। जहाँ वही ये चमेली भी होती है, जो भी चंपा को देखकर लंबू पर गुस्सा होती है, जिससे तो लंबू उसके सामने हाथ जोड़ता है। तभी ये चंपा देखती है कि ये मोटी भी प्रेग्नेंट होकर यहीं पर आती है, जो भी लंबू से मिलना चाहती है, जिसे भी ये चमेली देखकर बहुत ही गुस्सा होती है, जिससे ये लंबू तो बहुत डर जाता है। लेकिन तभी कुछ ही देर बाद ये मोटी देखती है कि ये छमिया भी प्रेग्नेंट होकर यहाँ आती है, जो तो इन दोनों को दूर हटाकर खुद गेट बजाती है और अब ये तीनों लंबू से मिलने के लिए लड़ने लगती है, जिससे तो लंबू खुद ही प्रेग्नेंट बनकर बाहर निकलता है, जिसके बाल ये चुगलू ले जाता है, जिसे ये तीनों पहचान कर अब जो लंबू के साथ करती है उसे जानने से पहले मेरी इतनी मेहनत के लिए प्लीज एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो लंबू इनके डर से भाग जाता है।